Salutation to all. Here all means the God. God means all. All means God. Because God is everything. Everything is God. Now the title of the God is Shivatma Tattva. Shivatma Tattva. In Sanskrit language, Aharnisham Kim Parichinnyam Sansara Mithyatva Shivatma Tattva. In Sanskrit, Aharnisham Kim Parichinta Niyam Samsara Mithyatva Shivatma Tattva. Shivatma Tattva, the meaning God, actually, in practical experience, that is Shivatma Tattva. Only Shiva, only God Shiva. Atma means a mortal soul. Atma means in English a mortal soul. That is a element. Immortal element, Tattva. Shiva, Atma, Tattva. Shiva, God, and plus Atma, Amar Atma, immortal soul. And that is element. Element, pure intelligence, pure intelligence. Our actual nature is God. Our ever, for always, actual nature is God. So man or body or world, that is in confusion. Confusion was in front of the God. We belong to God. We belong to God. Actually, our nature is the God. We and God actually no different. From the point of view, Shivatma Tattva. Shivatma Tattva. We can do experience from the memory of sound sleep. We can do the experience of the God from the example of Sushupti. Sushupti, this is Nepali word. In English, sound sleep. Sound sleep. Very, very important. The word Sushupti. The word sound sleep. For we all. For the man of the world. For the man and woman
of the world. Very, very important. But the word of sound sleep, because we can do experience of the God and practical. When we remember sound sleep, our experience happens, a realizing of God. It is true. So, aharnisham kim parichintaniyam sansara mithyatva sivatma tattvam. ये जो अहर्निश है संस्कृत और इसका मतलब है रात दिन, दिन रात, अहर्निश। अहर्निशम किम परिचिंतनीयम, रात दिन किसके बारे में चिंता करके रहे, दिन भर और रात में हर दम किसका चिंतन में रहे, इट इज द क्वेश्चन ऑफ प्रथम जगत गुरु शंकराचार्य। व्हाट वी शुड डू इन द होल डे एंड इन द नाइट, दिन रात हरदम समय क्या का चिंतन करके रहना होगा, ये प्रश्न है प्रथम जगत गुरु शंकराचार्य जी का। अब इसका उत्तर वही देते हैं, कहते हैं शिवात्म तप्तम अहर्निशम किम परिचिंतनीयम शिवात्म तप्तम, किसका चिंतन करें, शिवात्म तत्व का चिंतन करें। ये कहते हैं प्रथम जगत गुरु शंकराचार्य। इसलिए शिवात्म तत्व हम लोग हरदम याद करना होगा, शिव को आत्मा रूप से और तत्व रूप से, शिवात्म तत्व, ये सब का असल स्वरूप है, अमर स्वरूप है जो हरदम रहता है। शिव मीन्स सुप्रीम वेलफेयर, द मीनिंग ऑफ शिव, दैट इज सुप्रीम शिव मीन्स सुप्रीम वेलफेयर अकॉर्डिंग शिव सहस्रनाम, शिव सहस्रनाम अकॉर्डिंग the book of spiritual, his name is Shiva Sahasranam, 1000 name of Shiva. In Shiva Shastra, Shiva Stotra, there are 1000 words of God Shiva. शिव सहस्र नाम, देर इज द डेफिनेशन ऑफ शिव, द मीनिंग ऑफ शिव इज सुप्रीम वेलफेयर, सर्वोच्च परम कल्याण है शिव शब्द का अर्थ, वो है शिवात्म तत्त्वम। अहर्निशम किम परिचिंतनीयम,
हर रात हर रोज चिंतन करे शिवात्म तत्व का। ए सत्य, लेकिन शरीर असत्य है, संसार भी असत्य है, क्योंकि इसमें मृत्यु छिप छिप कर बैठा है। मृत्यु मरण हर एक आदमी के भीतर छिप छिप कर बैठा है, जब भी निकल सकता है, जब भी हो सकता है, कुछ भी टाइम में हो सकता है, उसका टाइम निश्चय नहीं है, जब भी हो सकता है। वन एग्जाम्पल, बहुत साधारण सिंपल सिंपल एग्जाम्पल इन प्रैक्टिकल, द फिक्स टाइम वी कैन नॉट गेट अप लेटरिन लेटरिन बाथरूम विच ओड इज कंसर्न ऑफ एवरी पर्सन, द लेटरिन ओड बाथरूम ओड, लेटरिन कैन बी एनी टाइम, दैट्स टाइम नॉट फिक्स्ड, एनी टाइम कैन बी। नाउ वी कैन कंपेयर दिस विथ अ डेथ ऑल्सो, डेथ not fixed time, any time can be. It is a good example from where we can learn about the facts. We should say simple example also, from where we can understand easily. For that, any type of examples we can take, we can use, so that we can be able to know the facts. इस कारण से जो भी उदाहरण हो, जैसा भी साधारण से साधारण एग्जाम्पल क्यों ना हो, उसको लिया जाए ताकि समझने में आसान हो जाए। जैसा एग्जाम्पल ऑफ लेटरिन बाथरूम, किसी भी टाइम में लेटरिन हो सकता है, उसका फिक्स टाइम नहीं। मरण मृत्यु भी वैसा ही, कुछ भी टाइम में आ सकता है, आता है, कुछ भी टाइम में आ सकता है। ये ख्याल करके, ये मद्देनजर करके, जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, जो सुवर्ण मौका है, दैट इज टू बी शिव, दैट इज टू बी शिवात्म तत्व लेना है, अभी लेना है, अभी लेकर रहना है, इन द प्रेजेंट टाइम। व्हाई इन फ्यूचर, नॉट सर्टेन ऑफ फ्यूचर, बट द प्रेजेंट टाइम, दिस इज आवर टाइम, present time is our time, so we should use this present time for to be God, to be God and a Goddess. This is the success of the lifetime of man. We should use this in practical. This is the lesson for today. आजको हाम्रो लागि यही उपदेश हो। अहर्निशं किं परिचिन्त्य नियम संसार मिथ्यात्व शिवात्म तत्व। संसार मिथ्या है, शिव तत्व शिवात्म तत्व हरदम सत्य है, वो अपना स्वरूप है, हर हालत में इसी को ले ले। लेट अस फॉलो दिस।
आज के दिन में, मतलब विक्रम संवत 2081 साल महीना श्रावण है, श्रावण का 29 कहते हैं। आज मंगलवार यानी इंग्लिश डे 2024, द मंथ इज अगस्त, अगस्त दैट इज 13 एंड द नेम ऑफ द डे दैट इज ट्यूजडे एंड अकॉर्डिंग हिंदुजम तिथिजम तिथि के अनुसार श्रावण शुक्ल पक्ष नवमी तिथि बार मंगलवार। वी आर लिसनिंग टेलिंग फ्रॉम बलराम जीशी टाइटल्स अद्वैत प्रदीप सरस्वती फ्रॉम नेपाल कंट्री फ्रॉम नेपाल भैरव सिटी थ्रू मीडियाज रेडियो मीडियाज रूपंदेह एफ एम परसी एफ एम श्रीनगर एफ एम अब पालपा तानसेन फ्रॉम बुटोल मुक्ति एफ एम नाउ वी आर लिसनिंग एंड टेलिंग थ्रू मीडियाज अबाउट दी आवर बेस्ट वे ऑफ द लाइफ अबाउट द बेस्ट वे ऑफ द लाइफ जीवन का सबसे अच्छा रास्ता है शिवात्म तत्व। इसलिए रात दिन यही चिंतन करें कि अपना स्वरूप है शिवात्म तत्व, शिवात्म तत्व के अलावा कुछ नहीं। इसलिए हम लोग अमर है, परिपूर्ण है, केवल आनंद ही आनंद है, कोई चिंता दुख डर नहीं है, केवल दुख रहित सुख का ही केवल अनुभव है। अब इतना ही करें। हरिओम तत्सत।